वो अंगेश्वर लेगी इसका अंगेश्वर अरे एक मिनट रुको ना Amongst us are present as Chief Guest Dr. N.P. Kishir Sir, Vice Chancellor, Durg University, and as Plenary Speaker, Dr. M. Vaneja, Associate Professor, Department of Education and Training, Maulana Azad National University, Hyderabad. We are also privileged to have amongst us today Dr. Ram Kumar Ratnam, Professor, Center for Mahayana Buddhist Studies, Dr. S. M. Prasanna Kumar, Director, Rungta College of Science and Technology, Dr. Y. M. Gupta, Principal, K.D. Rungta College of Science and Technology. We are thankful to Sri Santosh Rungta, Sir, Chairman, Santosh Rungta Group of Institutions, Dr. Saurabh Rungta, Director, Technical, Mr. Sonal Rungta, Director, Finance and Accounts, Dr. Neema Balin, Principal, G.D. Rungta College of Science and Technology, Dr. Vani Subramaniam, Ma'am, Convener, HOD, Education, G.D. Rungta College of Science and Technology. I also welcome all the participants, faculty members and my dear students. Before we start the program, I would request all the dignitaries to gather for lighting the lamp and take the blessing. जय जय हे भगवती सुर
Thank you all. Now I would request Dr. Neema Balan, ma'am, Principal, GD Rungta College of Science and Technology, to give the welcome speech. College of Science and Technology, I extend a warm welcome to Dr. N.P. Bishop, Vice Chancellor of the University. Dr. S.K. Jadhav has not reached as of now, so I welcome him also. Dr. M. Vanaja, Dr. M. Ram Kumar Ratnam sir, Dr. B.V. Ramana Rao was also supposed to join us. He'll be coming in a short while from now. Dr. S.M. Prasanna Kumar sir, Director RCET. Dr. Y.N. Gupta sir, Principal KDRCST. Dr. D.K. Tripathi sir, welcome. And other dignitaries of the dais also. Faculty members, members of staff, participants and dear students to the two-day CG course-sponsored national seminar on intervention of information and communication technology for productive management in higher education. The objective of the seminar is to enable the teachers and the learners to understand the positive role of ICT in managing productive outcome in higher education. The new era belongs to technology and multi-sensory learning. The learners are used to learn fast through technology, and in most cases, the concepts are learned easily with the help of technology. It is the wisdom of the teachers to know how much intervention of technology is required, when and how it is to be involved makes a difference in the outcome. Considering the fact that technology is an inevitable source of learning, the seminar focuses on the issues and expects that the discussions of the seminar would bring the desired result. I once again welcome all of you to GD Rungta College of Science and Technology. Thank you. स्वागत की श्रृंखला में उपस्थित अतिथियों का सर्वप्रथम मैं हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। अब मैं डॉक्टर नीमा बालन मैम, प्रिंसिपल ऑफ जीडीआरसीएसटी भिलाई मैम से आग्रह करूंगी कि वे डॉक्टर एनपी दीक्षित सर, वाइस चांसलर दुर्ग यूनिवर्सिटी का पुष्प गुच्छ के साथ स्वागत करें। एसोसिएट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग मौलाना आजाद नेशनल यूनिवर्सिटी हैदराबाद का पुष्प गुच्छ के साथ स्वागत करें। अगर मैम से फिर आग्रह करूंगी कि डॉक्टर एस एम प्रसन्ना कुमार सर डायरेक्टर आरसीईटी भिलाई का पुष्प गुच्छ के साथ स्वागत करें। अब मैं पुनः आग्रह करूंगी कि डॉक्टर वाई एम गुप्ता सर प्रिंसिपल के डी आर सी एस टी रायपुर का पुष्प गुच्छ के स्वागत करें। थैंक यू मैम। अब मैं डॉक्टर अरुणिमा कार्कुन मैम से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वे आए और डॉक्टर नीमा बालन मैम का पुष्प गुच्छ के साथ अभिनंदन करें। थैंक यू मैम। प्रोफेसर एम पी दीक्षित इज अ नेम which needs no introduction, born and brought up in developer near Nagpur, Maharashtra. He completed his graduation at Baitul and post-graduation at Sagar University. He was professor of physics from 1971 to 2007 in various colleges and retired as the principal of Government Science College, Durg in 2010. Professor Dikshit is the first vice chancellor of Durg University since 2015. He has also been conferred membership of many scientific research societies and bodies of Higher Education Council and Fellow of Institute of Electronics and Telecommunication Engineers. He is also a discoverer of new species of chiropteran or bat at Mandeep Khol Caves in Rajnandgaon district, which named after him. May I request Dr. N.P. Dikshit to speak a few words? Please, sir. Chhattisgarh Council of Science and Technology sponsor इस नेशनल सेमिनार में डायस पर प्रेजेंट उपस्थित डॉक्टर प्रसन्न कुमार, डॉक्टर गुप्ता, मैडम वरंजा, मैडम बालन और सामने बैठे हुए
जो गेस्ट हैं स्टूडेंट्स, जब मैं यहाँ आया तो मैं मेरी सबसे पहले गुप्ता जी से बात हुई, मैंने कहा मुझ जैसे व्यक्ति को चीफ गेस्ट के रूप में यहाँ नहीं बुलाना चाहिए था। कोई भी ऐसा प्रोफेसर जो आईटी से रिलेटेड है, रिनाउंड है, ऐसे व्यक्ति को बुलाना चाहिए। लेकिन क्या होता है कि जनरली जब भी हम स्वागत करते हैं कई लोगों का, तो जो फूल प्रेजेंट करते हैं कई बार कुछ सुगंध नहीं रहती, लेकिन दिखता सुंदर। वही स्थिति मेरी भी, वाइस चांसलर होने के कारण शायद मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, क्योंकि मैं कितना दे पाऊंगा बोलते समय आप लोगों को, कितना फायदा होगा, आई डाउट। कुछ घटनाएं हैं मैं बतलाना चाहता हूं कि जब मैं रिसर्च करने गया सागर 1977, तो मैंने गाइड से कहा कि सर प्रॉब्लम तो मिल गया है, इसके बारे में मुझे कुछ जानकारी और चाहिए, कहाँ मिलेगी? तो उन्होंने कहा लाइब्रेरी जाओ और एब्स्ट्रैक्ट देखो। मुझे आइडिया नहीं था, कोई मेरा मेरे फील्ड में काम करने वाला मुझसे सीनियर कोई था भी नहीं, कौन सा किस प्रकार से देखना है। उन्होंने कहा जाओ दूसरे स्टूडेंट से पूछ लो, सिल्वर हैलाइड्स के ऊपर जो है देखना, तो कुछ कुछ शायद काम का मिल जाएगा, तो तुम्हारे भी काम की चीज मिल जाएगी। तो एक साल का समय दिया गया कि पूरे एक साल तक के आप एब्स्ट्रैक्ट देखो और जो जर्नल्स अवेलेबल हैं उसमें शायद आर्टिकल यदि मिलता है वाला जो एब्स्ट्रैक्ट में है तो उसको राइट डाउन करो, लिखो, और उसके बाद जो है थोड़ी थोड़ी समझ आ जाएगी, उसके बाद काम चालू होगा। मैंने देखा कि जितने भी रिसर्च स्कॉलर्स थे वहां पर सबकी यही हालत थी कि एक साल दो साल उनको लाइब्रेरी में बैठना पड़ता था और वो मैटर थोड़ा बहुत कलेक्ट करते थे रिसर्च से रिलेटेड। अब कई बार ऐसा होता है कि इंस्टीट्यूशंस में जो जर्नल्स अवेलेबल है वो तीन साल चार साल पांच साल पुराने हैं, किसी कारण से लाइब्रेरी में वो नहीं आ पाए हैं, तो हमको जो भी मैटर मिलता था वो पुराना मैटर मिलता था, फिर हम उसमें से देख करके कि ये थोड़ा बहुत हमारे काम का होगा उनको लेटर लिखते थे, जनरली बाहर जाते थे विदेशों में पत्र लिखा करते थे, और उस आर्टिकल को जो एब्स्ट्रैक्ट में नाम लिखा हुआ है उनको जो राइटर थे उसके जो साइंटिस्ट थे उनको लेटर भेजते थे, तो वो वहां से जो है हमको अपना वो रिसर्च पेपर का रिप्रिंट भेजते थे। उसके साथ साथ वो और भी जो उनका काम हुआ है वो वाले रिप्रिंट भेजते थे। तो मुझे एक थे ताकियो ताकाहाशी जापान के, उन्होंने लगभग 300 पेपर भेजा था अपने, 300 या उससे भी ज्यादा रहे होंगे, कुछ जापानी में थे लेकिन एब्स्ट्रैक्ट इंग्लिश में था। तो इस तरह से हमारा टाइम बहुत खर्च हुआ करता था। आज ये स्थिति है कि हम लोग आपस में बैठ करके अपने ऑफिस में जब काम करते रहते हैं तो कोई चर्चा होती है किसी चीज के बारे में कि ये सब्जेक्ट है और इस पर कहीं डिस्कशन होना है, तो जब तक कि मैं बात करता हूँ तो हमारे दूसरे जो साथी कलीग हैं पता नहीं अचानक वो एक पेपर ला करके हाथ में देते हैं, बोले सर देखिए ये है ना, बात हमारी सुनते हुए हम दो चार लोग बैठ के बात कर रहे हैं, वो इंटरनेट को गूगल में जाते हैं, उसको टॉपिक को डालते हैं, वो निकल आता है और वो प्रिंट हमारे हाथ में दे देते हैं। तो कितना चेंज आ गया है, जिसमें सालों लगते थे हमको इंफॉर्मेशन गैदर करने में, अब हमको अप टू डेट नॉलेज जो है इंटरनेट के थ्रू हमको मिल रहा है। देखिए बहुत सारी अच्छाइयां भी हैं और कुछ बुराइयां भी हैं जो कि आप लोग जानते भी हैं, इसकी अच्छाइयां भी हैं। अब इसमें बहुत सारी रिसर्चेस चली आगे तक के चल रही अभी भी कि आईटी से हमको क्या क्या बेनिफिट मिल रहा है। तो जनरली क्या होता है कि रिसर्च हम हमारा जो एम है यहाँ पर जिसके ऊपर हम फोकस कर रहे हैं वो टीचिंग के ऊपर है,
लेकिन टीचिंग के साथ साथ रिसर्च के ऊपर भी पूरे संसार में ध्यान दिया जाता है। तो ये देखा गया कि सबसे ज्यादा फायदा किसको होता है। तो जनरली तीन तरह की बातें आई कि सबसे ज्यादा फायदा जो है, पहला वो जो वीमेन टीचर्स या रिसर्चर्स हैं उनको सबसे ज्यादा फायदा हो रहा है आईटी का। अब क्यों हो रहा होगा? क्योंकि जहां पर मोबिलिटी कंस्ट्रेंट है उनको ज्यादा फायदा है, वो ज्यादा इधर उधर जा नहीं सकती हैं, लिमिटेशंस हैं उनके, तो इंटरनेट के थ्रू जो है वो नॉलेज भी गेन कर सकती हैं और करेस्पॉन्डेंस भी दूसरे से होता है तो उनसे ज्यादा से ज्यादा को आदर्श भी जुड़ते हैं। तो सबसे ज्यादा जो है जो लेडी टीचर्स हैं हमारे या साइंटिस्ट हैं, फीमेल साइंटिस्ट हैं, उनको इसमें सबसे ज्यादा फायदा हो रहा है। और उसका कारण सिर्फ ये है कि मोबिलिटी कंस्ट्रेंट्स है। अब ये है कि दूसरा फायदा किसको हो रहा होगा? तो जनरली हम देखते हैं कि जो नए लोग हैं इस फील्ड में जो आ रहे हैं अभी, जैसे आप लोग हो या नए टीचर्स हैं, तो जो लेट इनकी एंट्री हुई है या जो बहुत पुराने लोग हैं, सीनियर है, हम जैसे लोग जो कि हम पढ़ते थे पढ़ाते थे तब तक के इंटरनेट का ज्यादा यूज नहीं था। रिटायरमेंट के टाइम या थोड़े साल पहले तक के जो है हमने देखा कि इंटरनेट का यूज होने लगा, लेकिन जब हम रिसर्च कर रहे थे उस समय ये फैसिलिटी हमारे पास अवेलेबल नहीं थी। तो जो लेट लर्नर्स हैं उनको इसका फायदा लगभग नहीं हो रहा है। फायदा किसको हो रहा है? जिनकी न्यू एंट्री हुई है, जिनकी न्यू एंट्री हुई है उनको इससे सबसे ज्यादा फायदा मिल रहा है और उनमें सीखने की क्षमता भी है और उनको इंटरेस्ट भी है। अब यदि हम देखें तीसरा पॉइंट, यदि हम कंसीडर इसको ले कि जो इंस्टीट्यूशंस है, बहुत सारी इंस्टीट्यूशंस जो है वो इंटरनेट फैसिलिटी अपने टीचर्स को और स्टूडेंट को प्रोवाइड कर रहे हैं। टीचर्स को इसलिए प्रोवाइड किया जाता है कि अप टू डेट नॉलेज जो है उनको मिलना चाहिए, रिसेंट डिस्कवरीज जो है क्या क्या काम हो रहा है, इन्वेंशन क्या क्या हो रहे हैं, इसकी जानकारी उनको मिलना चाहिए। तो इसमें जो प्रीमियम इंस्टीट्यूशंस हैं, मैं ये सोच सकता हूँ या मेरा ये सोचना है कि उनको ज्यादा फायदा नहीं हो रहा है, क्योंकि शुरू से इतने इक्विप्ड है, वेल इक्विप्ड है कि उनमें बहुत ज्यादा चेंज नहीं आएगा इससे। लेकिन हम ये देख सकते हैं कि जो मिड टीयर इंस्टीट्यूशंस कहलाते हैं, लोअर टीयर इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको इससे बहुत ज्यादा फायदा हो रहा है, क्योंकि उनके पास दूसरी फैसिलिटीज नहीं थी, कम्युनिकेशन के दूसरे तरीके नहीं थे उनके पास, उनका इंटरेक्शन दूसरे लोगों के साथ नहीं हो पाता था। तो लोअर टीयर और मिड टीयर जो इंस्टीट्यूशंस है उनको इससे सबसे ज्यादा फायदा हो रहा है। मैं एक एग्जाम्पल देना चाहूंगा कि जब मैं रिसर्च कर रहा था तो मुझे एक रुबिडियम आयोडाइड नाम के केमिकल की जरूरत पड़ गई। मैंने स्टोर में जो है एप्लीकेशन दिया यूनिवर्सिटी में कि मुझे ये केमिकल चाहिए। तो पहले तो खैर जैसा कि भारत में होता है कहा गया कि तो बहुत महंगा है, हमने कहा हमारे प्रोजेक्ट का जो रिसर्च का जो पैसा आ रहा है उसमें से लेना है। फिर कार्रवाई चालू हुई, मेरा ख्याल है 3-4 महीने से भी ज्यादा लगा वो केमिकल हमारे पास आने का। ये हम ये कह सकते हैं कि मिड टीयर इंस्टीट्यूशन का ये हाल था। ये दूसरे हमारे एक साथी जो है प्रोफेसर वहां पर नए नए थे, वो इंग्लैंड गए थे रिसर्च करने, वो वापस आए 1 साल बाद। तो उन्होंने बताया कि उनको किसी एक केमिकल की जरूरत पड़ी, तो जहां जिस इंस्टीट्यूशन में वो रिसर्च कर रहे थे वो वहां पर उन्होंने स्टोर में एप्लीकेशन दिया कि मुझको ये केमिकल चाहिए। उन्होंने देखा स्टोर में अवेलेबल नहीं था, उसी समय उन्होंने फ्रांस, इटली, जर्मनी सब जगह फोन लगाया वहां से, और जहां पर था जर्मनी में वो अवेलेबल था तो उन्होंने कहा आपको जो है सेकंड अथॉरिटी जो है वो मिल जाएगा। तो देखिए ये जो है प्रीमियम इंस्टीट्यूशंस है जिनके पास ये फैसिलिटी पहले से थी, जो कहीं से भी कुछ भी चीज को बुलवा सकते थे। लेकिन हम ये देखते हैं कि हमारे देश में कई ऐसी बहुत है जिनकी संख्या बहुत है, जो हम ये कह सकते हैं कि लोअर टीयर इंस्टीट्यूशंस है, तो उनको भी आज हमको कोई भी चीज यदि बुलाना रहता, बहुत सारे स्टूडेंट तो यहाँ पर मेरे ख्याल मोबाइल से भी ऑर्डर करते होंगे बिना माँ बाप को भी बताया। छोटे छोटे बच्चे मैंने देखा, मेरा पोता जो है वो एक दिन मैं बॉम्बे गया हुआ था तो कुरियर वाला कोई चीज लेकर के आया,
मैंने कहा भाई यहाँ से किसी ने ऑर्डर नहीं दिया, बोले नहीं साहब यहाँ अमेजन में ऑर्डर गया था वो वहाँ से आया हुआ। फिर मैंने बेटे से फोन करके पूछा, उन्होंने भी नहीं बोला। तो फिर पोते से पूछा तो उसने कहा हाँ मैंने फोन से ऑर्डर कर दिया था। तो एक बच्चे भी जो है आजकल छोटे छोटे जो हार्डली उस समय 8 साल या 9 साल का हार्डली रहा होगा उसने अमेजन में ऑर्डर करके बुलवा लिया अपनी चीज जो भी उसको लग रहा था कि अच्छी। फिर बाद में कंट्रोल किया गया कि ऐसा ना हो इसको कीमत ना मालूम हो और कुछ और भी जाकर के ऑर्डर कर दे तो तकलीफ हो जाए घर वालों को। तो आजकल बच्चे भी जो है इस चीज के आदि हो गए हैं। तो हम देखते हैं कि इंटरनेट से या आईटी से हमको कितना फायदा हो रहा है कि हम कोई भी चीज जो है बड़ी जल्दी बुला लेते हैं। यानी हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि पूरी दुनिया जो है वो सिकुड़ गई है। लेकिन कुछ ड्रॉबैक्स भी है। हम ये सोचे कि जिसके पास आईटी की फैसिलिटी, देखिए मैं इसलिए बोल रहा हूं कि हमारे यहाँ के ऋषि जो थे अधिकांश हम लोग ये जानते हैं कि बहुत दुबले हड्डी निकली हुई बड़े बड़ी दाढ़ी बाल बड़े हुए हैं पेड़ के नीचे बैठे तपस्या कर रहे हैं। इस तरह का एक पिक्चर हमारे सामने आता है ऋषि मुनियों का। तो हम जब उनको देखते हैं तो सोचते हैं कि जो है ठीक है उन्होंने त्याग की बातचीत की, उन्होंने आध्यात्म की बातचीत की, उन्होंने भौतिक सुखों को नकारा, ये ऐसे ऋषि मुनि हुए और बहुत सारा ज्ञान दिया जिससे हम लोग अंधे गए। लेकिन उनको ऋषि कहा गया, महर्षि कहा गया, बड़े बड़े जो ऋषि थे उनको महर्षि कहते थे। तो हमारे यहाँ फिलॉसफी कौन सी रही है? त्याग की रही है, दूसरों परोपकार करने की रही है। लेकिन एक सज्जन और हो गए चार्वाक, उन्होंने कहा यावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पीवेत, यानी जब तक रहो जिंदा रहो तब तक सुख से रहो और उधार लेकर के घी पियो। उनको भी देखिए बिल्कुल ये वाम मार्ग कहलाता है, ये उल्टा है बाकी ऋषियों से, लेकिन उनको भी हमारे यहाँ महर्षि कहा गया। यानी सब प्रकार की चीजें अच्छी और जिसको हम अच्छी नहीं समझते वो भी एक ज्ञान है, उसका भी समन्वय किया गया और उनको भी उपाधि दी गई। तो जितना फायदा हो रहा है आईटी से तो थोड़ा बहुत जो है कुछ कुछ इसमें से नुकसान भी होते हैं। और लोग जानते हैं आजकल जैसे बच्चों तो देखते हैं मोबाइल एडिक्ट हो गए, छोटे छोटे बच्चे 2 साल 3 साल 1 साल वो भी एडिक्ट होते चले जा रहे हैं। तो ये एडिक्शन बढ़ते चले जा रहा है। लेकिन अगर हम यही सोचें कि सिर्फ आईटी से ही हम लोग जो है बहुत विद्वान हो जाएंगे ये कहना भी ठीक नहीं है। जो रिसेंट रिसर्चेस है यूएसए वगैरह में वो ये भी कहती है कि जो वन टू वन टीचिंग है वो सबसे अच्छी है। कि टीचर जो है वो जब पढ़ाता है सामने बैठ करके स्टूडेंट से उसकी आंख में आंख डालकर पढ़ाता है वो टीचिंग जो है सबसे अच्छी है। पहले उनके यहाँ रेशियो था 1:8 यानी एक टीचर के पीछे 8 स्टूडेंट होना चाहिए। अब उनकी नई रिकमेंडेशन है कि एक टीचर जो है सिर्फ 5 स्टूडेंट को देखे, एक टीचर 5 स्टूडेंट को देखे। तो ये भी है। तो दोनों पक्ष हो गए कि आईटी से टीचर्स को फायदा हो रहा है जो नॉलेज गेन कर रहे हैं और इसके बाद जो है वन टू वन टीचिंग से वो स्टूडेंट को दे रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक चीज ये भी हो रही है कि स्टूडेंट भी इंटरनेट के थ्रू नॉलेज अपना गेन कर रहे हैं और टीचर का काम सिर्फ गाइड करने का हो गया है, बाकी का जो नॉलेज है वो इंटरनेट के थ्रू वो गेन कर रहे हैं। लेकिन दूसरा पक्ष मैंने ये भी बताया कि बिना वन टू वन टीचिंग के जब सम्मोहित हो जाता है टीचर से स्टूडेंट जो है वो अलग ज्ञान एक कुछ उसको अलग प्रकार से कहा गया है, उसको फिर से महत्ता दी जा रही है। तो मेरा ये सोचना है टीचर से या सोचना या कहना भी है स्टूडेंट से और टीचर से कि हम दोनों को समन्वय करके चलें, इंटरनेट जो है नॉलेज प्राप्त करें इंटरनेट के थ्रू लेकिन मेमोराइज ना करें, रटने वाला ज्ञान हमको नहीं चाहिए। हम जो है एक जो फॉर्मल एजुकेशन है वो तो होता ही होता है, इसके साथ इनफॉर्मल एजुकेशन भी होना चाहिए, प्रैक्टिकल भी होने चाहिए या जॉब में भी सीखना चाहिए। तो
मेरा सोचना ये है या मेरा कहना इतना ही है कि हमारे टीचर और स्टूडेंट इंटरनेट का आईटी का जो है इस्तेमाल करें और साथ ही साथ हमारी जो कुछ पुरानी टेक्निक्स हैं जो आदिकाल से चली जा रही हैं वन टू वन टीचिंग उसकी ओर भी ध्यान दें जिससे हमारे यहाँ के स्टूडेंट जो है हमारे प्रदेश के हमारे देश के ज़्यादा से ज़्यादा उनको फायदा हो और वो देश में ही नहीं विदेशों में भी जा करके अपना और अपने देश का नाम करें। धन्यवाद। Now, I will request Dr. S. N. Sanakumar sir to speak few words. Very good morning to everyone and wishing a very happy new year 2018. Thank you. Respected chief guest of today's function, Dr. Deekshit, Vice Chancellor, Durg University, Dr. S. K. Jadhav, Professor and Head, School of Studies, Biotechnology, Raipur, Dr. M. Vanaja, Department of Education and Training, Maulana Azad National University, Hyderabad, Dr. M. Ramkumar Ratnam, Center for Mahayana Buddhist Study, Hyderabad, Dr. D. V. Raman Rao, Department of Education, PGBT, Bilaspur, and our own Principal Dr. Nima Balan, Professor Vayam Gupta, Professor Tripathi, Heads, Deans, Principal from different colleges, and my dear students, delegates for the seminar C1. Well, the word intervention, really I myself felt a good word added for the seminar topic. The word intervention, we were on the way, someone came and joined us. This is the word intervention. That means opposed us for our journey. What was our journey earlier in the science and technology or maybe in the innovation or the discovery or wherever in the earlier journeys? It was a quite slow and a simple process like. We were doing much to say about that how our technology is now. Maybe 2018 now, is it the life of the earth? It is in terms of billions of years the earth is existing. And we started calling 2018. That means we know to write these numbers in 2018, 1, 2, 3, 4. You are not knowing earlier. And 4.5 billions of years of the earth has gone through already. We left with out of 14 billions of earth, life of the earth. That's what predicted by the scientist. Can live only about 14 millions of years. We have passed already 4.5. Out of 4.5 billions of years, how much technology has taken care of our lifestyle? Since hardly 300, 400 years. It's a meager time of 4.5 billion years of the life. How it has improved then, since then? 300, 400 years. Earlier, if we go to 10th century, 11th century, kingdom, dynasty, people were know somehow to make the gold, that's it. No much science and technology, living style was not that good enough. Since 300, 400 years, 100 years back, the iron birds started flying. We were not knowing the technology earlier to that. Maybe still higher level, matter of 20, 30 years, the mobile technology, communication, talking about. So that means such a vast development of science and technology happening. Is it meager because of ICT? Yes, I agree for that. Reason is, many doesn't know each other what things are going on, invention between the different scientists. If they communicate together, if they talk each other together, pass on the information to each other, the things move to the highest level. That's what the intervention, come into the way of our science, innovation, discovery and all that. The communication and information has come in and improved our science and technology, living style also. This is how the things are evolving in the lifestyle of the human being. Who knows, maybe after 300 years from now, we are talking 300 years back, so many inventions, television, mobile technology, aircrafts,
What not? You just imagine whatever you have, it is there with you. What would be after 300 years from now? My goodness, very difficult to imagine. Many says robot will lead us. The lifestyle of the mankind will be so high, he can just go to planets just like that by flying a bird. I can go to Mars, come back in 10 days. The technology would grow so high. Who helps them then? Is it information and communication? Yes, it's always. That's what the internet speaks about. Even students also learn more about. I wish to talk a few words about the use of this communication and this information to the student level. When a classroom is going on in the four walls, you will get good information through teacher. To criticize that, word criticize to teacher, still good. Criticize that. When you go to internet, what information you get is very huge and vast. And you'll be knowing more and more information about how the new fast world is going about. Teacher teaches only to the curriculum level, syllabus level, and this is how the technology is going about. If you go through the available technology, available communication system, how much information you get about, and you yourself can learn in a level where beyond the things going on in the world. You can also, young brains, normally young brains think very high. So you can also think very high about how the technology is going about, how science is improving about, why my contribution should not be there in that. So such a level of information you get through that. And students, I wish all of you to go through such a information and a communication level among yourself. Right? So that help will be made to you to grow yourself and become intellectual of our country. Tomorrow, who knows among the people sitting here, you become well-known scientists of our country. This is how this communication helps around. So at this juncture, I wish all the delegates, all the presentations that go through here, helps the students that gathered here to think about how our future science should be. Thank you. I would like to request all the dignitaries to release the souvenir on intervention of information communication and technology for productive management in higher education. मध्यस्थता के विषय पर जो संगोष्ठी होने जा रही है उसके शुभारंभ में उपस्थित हमारे कुलपति जी को मैं धन्यवाद करती हूँ। पर उनको एक विषय और मैं बताना चाहूँगी कि हमें रविशंकर यूनिवर्सिटी से दुर्ग यूनिवर्सिटी गोद लिया गया है
और जब कोई भी कार्य की शुभारंभ होती है तो हम अग्रजों को प्रणाम और आशीष के साथ ही हम शुरू करते हैं। अब हमारे अग्रज दुर्ग यूनिवर्सिटी है, उस नाते दीक्षित जी हमारे अग्रज हैं और हमारे लिए एक सम्माननीय व्यक्ति है, तो इसलिए इनकी इनके आशीष से ही हम ये कार्यक्रम शुरू करना चाह रहे थे, इसीलिए उनकी उपस्थिति हमारे लिए बहुत मायने रखता है। साथ ही मैं धन्यवाद देती हूँ हैदराबाद से आए हुए डॉक्टर बनर्जा, जो मौलाना आजाद नेशनल यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर रहे और वो आज हमारे मुख्य वक्ता है, उनको भी मैं धन्यवाद देती हूँ यहाँ आने के लिए। और डॉक्टर राम कुमार रत्नम जो सामने बैठे हुए हैं, जो प्रोफेसर है बुद्धिस्ट महायान स्टडीज आचार्य नागार्जुन यूनिवर्सिटी के, उनकी गरिमामय उपस्थिति के लिए भी हम धन्यवाद देते हैं। मैं धन्यवाद देती हूँ श्री प्रसन्न सर को, डायरेक्टर रुंगटा इंस्टीट्यूट्स के, या उनकी उपस्थिति के लिए। और मैं साथ ही धन्यवाद देती हूँ गुप्ता सर को, हमारे प्रिंसिपल मैडम को, जो यहाँ पे उपस्थित होकर हमारे मार्गदर्शन कर रहे हैं। साथ ही सारे डायरेक्टर्स HR ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट एंड सारे विभागों के अध्यक्ष को और शिक्षकगणों को मैं धन्यवाद देती हूँ, और छात्रों को खासकर मैं अभिनंदन करती हूँ कि वे उत्साह से इस कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दे रहे हैं। साथ ही मैं परिचय करना चाहूँगी कि सत्येंद्र ठाकुर जी भी उपस्थित हैं, जो सुराना कॉलेज से यहाँ पर पढ़ा रहे हैं। मैं धन्यवाद देती हूँ सबको जो प्रत्यक्ष रूप से इस कार्यक्रम के शुभारंभ के लिए अपने योगदान दिए हैं। धन्यवाद। थैंक यू मैम। नाउ आई रिक्वेस्ट ऑल द डिग्निटरीज टू रेज फॉर द नेशनल एंथम। अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उत्कल जलधि तरंगा, तव शुभ नावे जागे तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तब जय गाथा जन गण मंगल भायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। Thank you everyone. The event will continue after a short break at 12 o'clock. मैं बोलता हूँ सबसे कि जब तक कि मैंने पढ़ाया प्रोफेसर था तो सबसे अच्छा टाइम, जब मैं पढ़ता था तो मेरे जो टीचर्स थे कॉलेज के उनको मुझ में संभावनाएं दिखती थी तो मुझको बोलते थे तुम IAS के लिए कम्प्लीट करो सनिक कर जाओगे, मैं बोलता था क्या करूँ मुझको लेक्चरर बनना फिजिक्स में, तो भगवान ने बना भी दिया, निकले और जल्दी से बन भी गए, पर मैंने खूब इंजॉय किया पढ़ाना, पहुँचते थे बहुत दुख होता था कि यार पढ़ाना नहीं पड़ता, आदत थी और ऐसा लगता था कि सब जो है भरा हुआ है अंदर निकलेगा कब। एक कार्यक्रम में मिले हैं रात को जो है उन्होंने मेरे कमरे पे कब्जा कर लिया जहाँ सो रहा और सुबह तो मुझे पहले तो अधूरा लगा और सुबह जब देखा कि वो जो है वेदों की कुछ श्लोक जो है किसी दूसरे से समझ रहे थे तो मैंने पूछा क्या है, तब उन्होंने बताया कि जो है मैं इस पर काम करो, फिर फर्ग्यूसन कॉलेज में पुणे में उन्होंने लेक्चर दिया कुछ पर हाल है जी।
बिना पढ़े लिखा जो बोलते ना सर सर थोड़ा साइड से ऐसे थोड़ा फोटो भी आ जाए सर बस बस एक मिनट सर सर करती है ना आप तो हो गया उसमें घुस गया अब वो डाल लेंगे ना बाकी हाँ बाकी करने अब फोटो ले फोटो अब फोटो ले हो गया फोटो एक मिनट सारी चीज़ सर सर हाँ चालू करेंगे पानी चालू करो थोड़ा साइड से सर थोड़ा सा अच्छा भाई इसको अच्छे से लगा सर बंद कर दो सर साबुन लाओ सर अरे इसे चालू करो बी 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 सर पूरा एक साथ सर ग्रुप में आ जाएंगे सर प्लीज लास्ट सर हो गया जी थैंक यू सर थैंक यू सर हां देखना सब रखे हैं थैंक यू सर थैंक यू Courses. May I now invite Dr. Vaneja for her keynote address. Please, ma'am. So it's a pleasure to be here in that part of India which I am coming for the first time. So when I was invited here, can all of you hear me at the back? So it was really a pleasure. So when I was invited here, the initial reaction was बहुत ठंड होगी, पहचान नहीं है जगह का, और जो कैरिकेचर हम बनाते हैं छत्तीसगढ़ का वही था. तो जब बहुत सोचने के बाद मुझे लगा एक नई जगह का खोज होगी, नया रिश्ता बनेंगे, नया पहचान बनेगी, तो मैंने हाँ बोल दिया. और जब टॉपिक बोला गया एंड आई एम टॉकिंग टू अ ग्रुप विच इज नॉट माई फैमिली माई बिरादरी इज ग्रुप ऑफ पीपल फ्रॉम फैकल्टी ऑफ एजुकेशन. उनसे बात करना अलग है, और अब यहाँ आने के बाद ये तो बहुत डाइवर्स ग्रुप है. आई होप द इंटरेक्शन आई मेक विथ यू विल बी फ्रूटफुल एंड फॉर वट एवर आई स्पेंड फॉर द नेक्स्ट hour and a half with you. In a journey of my life, I am meeting you, and in the process, whatever little ideas I have in my mind, whatever little thoughts I have in my mind, I would like to share with you. So I have begin with generations have changed. I am from, I don't know what generation you will call me, because later on I'll be telling you what generation I belong to as I go. Sadiyon to badal rahe hain. मेरा सदी और आपका सदी जो पीछे बैठा है वो 50 साल की फासला रखते हैं ना हम लोग. जरूर द जनरेशन हैज चेंज्ड. और मैं जब अपनी मम्मी या पापा के साथ बैठती हूँ वो भी यही बात बोलते हैं आपकी जनरेशन. तो उनकी जनरेशन मेरी जनरेशन में डेफिनेटली फासला है, लेकिन मेरी जनरेशन में और आपकी जनरेशन में फासला और बड़ा लगता है. हमें लगता है हमारी सोच आपकी सोच से बिल्कुल अलग है, क्योंकि इस दरमियान जो टेक्नोलॉजी का इन्वेशन हुआ हमारी जिंदगियों में, वो जरूर हम दोनों का बीच का फासला और बड़ा बनाया है. और हमें लगता है ये बड़ा सा एक बड़ा गैप है. उसके लिए मैं आई हैव अ थिंग फॉर यू. इट इज चेंजिंग. लेफ्ट साइड ए फॉर आप एप्पल, वो एप्पल नहीं सोचेंगे. मेरे लिए ए फॉर एप्पल माना लेफ्ट, आपके लिए ए फॉर एप्पल माना राइट. प्रेजेंट जनरेशन वही है ना, एप्पल बोलते साथ ही आपका जनरेशन में ए फॉर एप्पल बोलने से बहुत लोगों का मन खाने वाले एप्पल पे नहीं जाएगी, दूसरे वाली पे.
मेरी जनरेशन में टैबलेट माने दवाई, आपका मैं नहीं बताऊंगी। हाँ ट्विटर, हमारी ट्विटर जो हाल में जब एक हफ्ता पहले अभी वेंट बैक टू माय नेटिव प्लेस दैट इज मैसूर इन कर्नाटका, तो हम लोगों को एक छोटा सा स्पैरो दिखा और इतना खुश हो गए कि स्पैरो माने पता है ना आपको, उसकी पिक्चर लेने लगे, उसको उसके पास जाने लगे तो वो उड़ गया। बट हमारी खुशी तो इतना अच्छा लगा कि अरे ये जो चीज हमें दिख नहीं रही था, जिसकी मैं हैदराबाद में रहती हूँ आजकल और जब मैसूर में जाती हूँ सुबह सुबह मुझे बहुत अच्छा वो चीज लगता है जो बर्ड्स का ट्विटर होता है। मैं ट्विटर बोलूंगी तो आप उस तरफ ध्यान ही नहीं देंगे, आपका ट्विटर कुछ अलग है। पोस्ट ऑफिस रिप्लेस्ड बाय फेसबुक। तो आज कल मैं रायपुर यूनिवर्सिटी, रायपुर में यूनिवर्सिटी में रिफ्रेशर कोर्स में एक लेक्चर थी, पूरा दुनिया जानती है मैं वहां थी क्योंकि मेरी लोकेशन शेयर हो गया। तो लोग पूछने लगे आप सुबह तो हैदराबाद में थी, कब पहुंच गई? तो ये मीडियम था फेसबुक, तो फेसबुक में मेरे लोकेशन शेयर हो गया क्लाउड। हाँ दूसरा वाला क्लाउड में भी आप भी अभी थोड़ा दूर है, आपकी फासला क्लाउड के साथ और थोड़ा है, शायद आप जब आपका बच्चे का टाइम आएगा क्लाउड और आपका फासला और ज्यादा दिखेगा क्योंकि क्लाउड कंप्यूटिंग इज गोइंग टू बी द फ्यूचर ऑफ द थिंग फ्रेंड्स, ऑल योर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स। एंटरटेनमेंट वी यूज टू हैव व्हाट वी हैड ऑन द लेफ्ट यू आर हैविंग ऑल ऑन योर फिंगर टिप्स। कम्युनिकेशन वो जो फोन हमारा होता था हाथ से घुमाना वाला और आपका फोन और हमारा फोन भी आज फिंगर फोन्स। सो द जॉब्स आर चेंजिंग, द मेथड्स ऑफ पेमेंट आर ऑल्सो चेंजिंग। So even now when I have gone halfway through, I would not dare to do internet banking as easily as the present generation does. Yeah, I am forced to use the card, but internet banking only when it becomes mandatory I do it. For you internet banking and ATM is something you really understand. So this education, I remember my PhD thesis was typed on an electronic computer, typewriter, and एक पेज गलत हो गया, एक वर्ड गलत हो गया, पूरा पेज टाइप होता था या फ्लूइड डाल के हमने करेक्शंस भी किया हुआ है। वहां से निकलते निकलते आज मेरे बच्चों का PhD तो ऑनलाइन मुझे भेजा जाता है ईमेल पे, मैं करेक्शन करती हूँ एंड देन आई सेंड इट बैक, एवरीथिंग इज गोइंग ऑनलाइन ओनली। सो माई PhD स्टूडेंट्स राइट इन द कैंपस, मैम मेल भेज देंगे अपडेट हो, पेपर वेस्ट, तो पेपर वेस्ट हो रहा है या आलसीपन, ये भी हम दोनों का फासला है। सो नाउ अ जनरेशन अवे, अ डिकेड अवे, अ फ्यू इयर्स अवे, नाउ आई एम जस्ट गिविंग यू द ग्रुप्स ऑफ पीपल। द फर्स्ट वन विच आई हैव दे आर द ट्रेडिशनल्स, द नेक्स्ट इज सो यू कैन सी द इयर्स द जनरेशन वी साइकोलॉजिस्ट हैव क्रिएटेड। Those who were born between 1928 and 1944, we categorize them as the traditionalists. Those who are born between 45 and 1964, we call them as baby boomers. The next is Gen X, which is 65 to 79. Next is Gen Y, 1980 to 1994. Gen Z, 1995 to 2010. And the alpha is those born after 2010. So here there will be nobody with Gen Alpha, but you are going to face Gen Alpha. So between me and those sitting at the back, it is between boomer, because I come to the end of the boomer stage, and the Gen Z. So there is a two generation gap. So we are two generations apart. There might be one generation apart or two generations apart between the people standing on this side of the dais and those sitting on that side of the dais in a classroom situation. Do ya teen pidiyon ka faasla hai according to our psychological classification. So
So that's the generations. So the next generation is from 2010 ke baad jinki paidaish hui, that is generation alpha. So aapka generation Z aur generation alpha aap logon ka faasla hoga. Hamara to we are two. So ye generations ki faasla jo hai kyun badh rahi hai, what is the gap we are finding? Okay, then if you see the picture I'm trying to show you is the traditionalist car, then television, फिर उसके बाद वो personal computer, smartphones का जमाना, फिर अभी tablets का जमाना, उसके बाद क्या होने वाला? So what will? Yellow. So there was an automobile, car का आविष्कार हुआ, television 60s में, personal computer 80s और जनरेशन वाई का बीच में स्मार्टफोन, अब टैबलेट्स आ गए, फ्यूचर क्या होगा काल भी बताएगा आपको. उस दौर में पर्सनल लेटर, मेरा फादर का जनरेशन का फासला ये था कि जब मैं टेलीफोन करती थी वो कहते थे लेटर लिखो, मैं कहती थी टाइम नहीं है. दूसरी बात है मुझे लेटर लिखना है, उसको पोस्ट बॉक्स में डालना है, तो डैडी फोन करती हूँ, ट्रंक कॉल करके चार पांच घंटे का इंतजार, कभी कभी आज सुबह का ट्रंक कॉल कल सुबह लगता था. तो वो हमारा फासला था. और आप, मैंने जो बोला प्रिंटआउट लेके दो बेटा अपना पीएचडी का चैप्टर को, नहीं नहीं ईमेल में देखो ना, तो दैट्स द डिफरेंस. सो वी आर ईमेल टेक्स्टिंग, फ्यूचर क्या होगा समय ही बताएगा. सो नाउ आई एम टॉकिंग टू यू अबाउट दिस जनरेशन. So I am talking to you about the generation Z, and they are, I believe they are more self-directed. Yes, आप क्या करना चाहते हैं, आपकी मंजिल क्या है, आपकी उम्र में हमें शायद नहीं पता था. अब generation Z जरूर जानता है कि आगे चल के क्या करना है. उनको they have a focus, they are good at capturing information. जैसा मैं बोल रही हूँ, अभी जो बात कर रही हूँ, हमारी जनरेशन में सबके पास एक बुक होती थी, अभी भी हम लोग बुक खोलेंगे और लिखने की कोशिश करेंगे. ये जनरेशन जेड जो है वो, मैम कह क्लास में रिकॉर्ड कर लू क्या, पिक्चर ले लू क्या, आप जो ये करे हैं वहां से लेके स्मार्टफोन में कैप्चर होता है. और कुछ बच्चे हैं, मैम सेंड कर दो. So I am talking of the interventions which education needs to make when you are having such a conversation. So we will go a little forward. Now I am going to define two types of people. One whom we call as the digital natives. Native कौन है? Who is a native? जो उस जगह का रहने वाला है. और यहां मैंने और एक वर्ड यूज किया, इमिग्रेंट, जो बाहर से आया है. मतलब व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज द जनरेशन वी आर टीचिंग आर जनरेशन हु आर नेटिव. आपको मोबाइल के साथ ही आपका पैदाइश हुआ. हम मोबाइल का आते आते देखे हैं, पकड़ने को हमें डर लगता है. आपको आपका घर में अपनी पेरेंट्स के मोबाइल, उनके हाथों में मोबाइल देखते हुए आपकी पैदाइश हुई. तो यू आर नेटिव्स, आप उस जनरेशन में हैं जहां ये सब है. और दोज आर इमिग्रेंट्स आर दोज हु हैव कम इनटू दैट जनरेशन. गलती से हम उस जनरेशन में है, लेकिन हमारी टाइम पे, हम जब जवान थे, ये सब हमारे पास नहीं थे. सो व्हाट इज द गैप बिटवीन देम? What do these people have? They bring energy, skills, attitude, creativity, innovation, media, and experience, structure, awareness, community. These are all what we have. These are all what the generation Alpha and the generation Z have. Who is leading the way now?
native or immigrants. कौन ऊपर है कौन साथी है. अब ये तय करना पड़ेगा हमारी एजुकेशन सिस्टम को कौन लीडर बने, जो साथी है और जो लीडर है. तो वी विल डिस्कस दिस एज वी गो फॉरवर्ड. स्किनर हमारा एक इम्पोर्टेंट साइकोलॉजिस्ट है, वो कहते हैं अगर एक टीचर कैन बी रिप्लेस्ड बाय अ कंप्यूटर देन जॉली वेल वी शुड. अगर एक कंप्यूटर मेरी जगह यहाँ ले सकती है तो कंप्यूटर को लेने दो. व्हाट डज दिस मीन? अगर आपको रिप्लेस करने का क्षमता कंप्यूटर में है उसको करने दो. मतलब आई हैव टू बी वन स्टेप अहेड ऑफ दी टेक्नोलॉजी. टेक्नोलॉजी मुझे रिप्लेस नहीं करना, टेक्नोलॉजी मेरी साथी बनना. माई ही लीडर हूँ, माई टीचर हूँ. ये पावर पॉइंट मैं वहां से देख सकती हूँ और आप इसको देख सकते हैं. शायद मेरा इधर आने का मकसद है उसमें जो लिखा है मुझे समझाना है. आई हैव माई पॉइंट ऑफ व्यू इन एवरी स्लाइड. द सेम स्लाइड प्रेजेंटेड बाई अनदर पर्सन इफ इज द सेम देन वी कैन बी रिप्लेस्ड. इफ अ वॉइस ओवर कैन रिप्लेस अस देन जॉली वेल वी शुड बी रिप्लेस्ड. मतलब टीचर का पहचान वही है, वो साथ लेके चलना है, टेक्नोलॉजी को पीछे छोड़ के नहीं जाना है. तो ये जनरेशन अगर ये कहने लगे हमारी सब्स्टिट्यूट टीचर ऐप है लेकिन मेन टीचर टीचर ही है. सो व्हाट आई वुड लाइक टू मेक अ कंक्लूजन एट दिस पार्ट ऑफ इट, technology will not replace teachers but teachers who use technology will probably replace teachers who do not. jo technology istemal nahi karenge, jo samay ke sath nahi rahenge wo replace ho jayenge. technology teacher ko replace nahi karegi, technology ke sath chalne wale teachers ek kisam banenge. technology ko chhod ke classroom mein board pe likhne wale teachers एक किस्म रहेंगे. कौन रिप्लेस करेंगे? टेक्नोलॉजी सेवन जनरेशन टेक्नोलॉजी मानती है तो जो टीचर्स टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेंगे वो आगे जाएंगे और जो इस्तेमाल नहीं करेंगे वो शायद पीछे रह जाएंगे. सो व्हाई डू वी नीड अ चेंज नाउ? भाई अभी तक अपनी पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन में जहां वी वर थिंकिंग ऑफ technology I was talking. So why do we need change? Before that, as we know, इसके अंदर ये जो plant है, पहला choice है survival या change. इससे बाहर आना है, पहला उसका काम है इसके अंदर जिंदा रहना. उसके बाद उसका काम बनेगा किस तरह से चेंज हो, क्यों अंदर रहने से क्या होगा, कुछ दिन बाद वो मुझा जाएगा क्योंकि इट विल जस्ट बी इनसाइड दैट. वी ऑल नो ऑल द साइंस स्टूडेंट्स वी डेफिनेटली नो विदाउट एयर इनसाइड इट विल डेफिनेटली विदर अवे. सो फर्स्ट स्टेप इज सर्वाइवल, सेकेंड स्टेप यू हैव टू चेंज. आपको तब्दील होना ही पड़ेगा.